रुक जाइए, इस वीडियो को स्किप ना करें। नमस्कार साथियों, डॉक्टर सू लॉन्ड्री में हमारे पास एक रेड टेप का जूता आया है। ये ऐसा ख़राब हो रहा है जैसे लकड़ी में दीमक लग जाती है ना, तो पूरे लकड़ी को गला देती है, सड़ा देती है। तो ऐसे ही इस जूते की हालत हो गई। साथियों, ये पानी में पहनने से होता है, हमें इसकी असली पहचान वापस लाना है। लेकिन इस वीडियो को आगे ना भगाएं और पूरा वीडियो को देखें। और ये वाला मटेरियल हमें लगाना है सेम तरीके से। तैयार हो चुका है ये रेड टेप का जूता। हमने आगे आगे की जो टो के तैयार कर दिया है साथियों। अब ये पहनने लायक हो गया है। इसकी जो पुरानी कंडीशन थी वो वापस से हमने ले आए हैं साथियों। इसे आप पहन सकते हैं और कहीं पे भी जा सकते हैं साथियों। ये वापस से कुरियर करके हम पहुंचाने वाले हैं। तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, फॉलो करें।